इस शो का सेकंड डे और बारिश कभी आ रही है, कभी रुक रही है, कभी आ रही है, अब वापस ही स्टार्ट हो गई। तो आपको मैं एक चीज़ दिखा देता हूँ भाई, अपने जयपुर डॉग शो में डॉग फ्री अडोप्शन होता भाई। बहुत ज़्यादा, बहुत अच्छे अच्छे क्यूट क्यूट डॉग आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। जैसे कि आपको मैं एक बार दिखा देता हूँ, ये देखिए कितना प्यारा डॉग है। तो आप भी यहाँ पे आके है ना अपना फेवरेट डॉग आप अडोप्ट कर सकते हो, अडोप्ट कर सकते हो। यहाँ पे फ्री डॉग और वर्ल्ड रिकॉर्ड बनता है हमेशा। यहाँ जयपुर डॉग शो में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनता है फ्री अडोप्शन कैंप का। तो भाई बारिश बहुत तेज़ आ गई है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही। और आप आ सकते हो और अपना डॉग ले सकते हो।